रानो, मैंने तुम्हारी इस जंगल में बहुत तारीफें सुनी हैं। तुम पूरे जंगल में सबसे बढ़िया रंग करती हो, इसलिए मैं अपने घर में भी तुमसे ही रंग करवाना चाहती हूँ। हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं आपके घर को भी बहुत अच्छे से रंग कर दूंगी। बस आप मुझे 2 दिन का समय दे दे। ठीक है रानो बहन, परंतु रंग बहुत अच्छे होने चाहिए। अगर कुछ भी गड़बड़ी हुई तो तुम्हें दोबारा रंग करना पड़ेगा। इतना कहकर वो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। कुछ ही देर बाद कालू कौवा भी रानो चिड़िया के पास आ जाता है। रानो, मैंने अपना नया घर बनाया है, इसलिए तुम मेरे नए घर में अच्छे से रंग कर दो ताकि मेरा घर बहुत सुंदर दिखे। ठीक है कालू, तुम्हारा घर भी मैं बहुत अच्छे से रंग कर दूंगी। सुबह हो जाती है। रानो रियो के घर पर रंग करना शुरू कर देती है। थोड़ी ही देर के बाद रानो चिड़िया रियो के पूरे घर को अच्छे से रंग कर देती है। अरे वाह, कितना सुंदर लग रहा है ये घर। मैंने तो एक ही दिन में पूरे घर को अच्छे से रंग कर दिया। बस अगले ही दिन रानो चिड़िया कालू कौवे के घर को भी रंग करना शुरू कर देती है। तो प्यारे दोस्तों, रानो चिड़िया के पेंट करने से पहले जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। रानो को रंग करते करते रात हो जाती है। रानो कालू कौवे के घर को बहुत अच्छे से रंग करती है। आज तो कालू कौवे के घर को रंग करते करते रात हो गई है और मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ, परंतु मैं बहुत ज्यादा खुश भी हूँ क्योंकि मैंने कालू कौवे और रियो के घर को बहुत अच्छे से रंग किया है। फिर यह कहकर रानो चिड़िया अपने घर चली जाती है। आधी रात हो जाती है। अचानक एक बड़ा काला बादल आसमान में आता है और बहुत तेज बारिश शुरू हो जाती है। तेज बारिश होने के कारण कालू कौवे और रियो के घर का रंग बह जाता है और वह घर पहले जैसे हो जाते हैं। अगली सुबह रानो चिड़िया बहुत खुश होती है। आज मौसम बहुत ही ज्यादा सुहाना लग रहा है, बिल्कुल वैसे जैसे बारिश होने के बाद होता है। बस रानो चिड़िया का यही कहना हुआ था कि कालू कौवा और रियो गुस्से में रानो चिड़िया के पास आते हैं। कालू कौवा और रियो, मैंने आप दोनों के घर को बहुत अच्छे से और बहुत मेहनत से रंगा है। यकीनन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। रानो चिड़िया, मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश था कि मैं अपने परिवार के साथ अपने नए घर में रहूंगा, परंतु तुमने तो मेरे घर में रंग ही नहीं करा। हाँ रानो, तुमने मेरे घर को भी रंग नहीं किया। जैसा था वैसा ही पड़ा है। ये आप दोनों क्या कह रहे हैं? इसका मतलब कल रात को जो मैंने बारिश का सपना देखा वो सपना नहीं सच था। कल रात को सच में बारिश हुई थी और बारिश की वजह से ही आप दोनों के घर का रंग बह गया है। अब मैं क्या करूं? कल रात को तो बहुत ही हल्की बारिश हुई थी और हल्की बारिशों की वजह से रंग बह नहीं सकता। मुझे तो लगता है तुमने मेरे घर को रंग किया ही नहीं।